हेलो एवरीवन, वेलकम टू वाई एग्जाम बी। तो स्टूडेंट्स, आई एग्जाम बी के यूट्यूब चैनल पर आप सबका स्वागत है। सो गाइस, आज हम डिस्कस करेंगे जो महाराष्ट्र स्टेट कोऑपरेटिव बैंक ने जो वैकेंसीज रिलीज़ की हैं, किस टाइप की वैकेंसीज हैं, क्या इनमें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, इंपॉर्टेंट डेज क्या हैं और सिलेक्शन प्रोसीजर इसका क्या रहने वाला है। ये सब बातें हम इस वीडियो में कवर करेंगे। इफ़ यू हैव एनी डाउट रिगार्डिंग दिस, यू मे ड्रॉप अ मैसेज इन द कमेंट सेक्शन, विल डेफिनेटली एंटरटेन। If you are new to this channel, then guys do subscribe and press the bell icon to get the notification of latest videos. Let's get started. So, ये जो vacancies हैं, these are the recruitment for trainee officers and trainee clerk. There are two types of post. One is trainee officer and another is trainee clerk. Right? The important days are as follows. Applications are being started from 5th of May, means they are already started. 25th of May is the last date. Means you have 20 days. Today is 7th, you have 18 days to apply in this, right? Online test jiska hoga, that will be conducted in the month of July and the dates are tentatively of first week. So exam will be conducted in the first week of July, right? Now, in this, you see this line now. The bank invites online application only from the residents of Maharashtra state for the post of junior clerk officer, junior officer and trainee clerk. Means if you have the domicile of Maharashtra, only then you can apply in this. Okay, agar aap kisi other state se hain, so you cannot apply. If you have domicile of Maharashtra state, only then you can apply. Right? Next, agar vacancies ki baat kare, so we have for junior officer, we have 29 vacancies and for trainee clerk, there are 166 vacancies, right? For junior officer, if we see the graduation, the educational qualification should be graduation with 60% marks, right? Candidate who have passed JIB or CIB will be preferred. Means it is not compulsory to have these qualifications, but if you have passed JIB and CIB, you will be preferred. Experience, so up to 2 years in banking field, preferably in urban DCC banks as an officer. If you have this, this would give you an extra advantage. Right? Now, age limit is minimum age should be 23 and maximum should be 32 if you are applying for the post of junior officer. Right? 23 to 32. And the cutoff age is, cutoff date is 28, means all the educational qualification, age, these should be calculated on the date of 28th of Feb 2022. 28th of Feb tak agar aapne, aapki jo age hai, wo is criteria mein aati hai, aapki qualification is criteria mein aati hai, tabhi tak aap apply isme kar sakte. Salary ki baat kare, to jo training period hoga, उसमें 20,000 स्टाइपेंड मिलेगा। ट्रेनिंग पीरियड के कम्प्लीटली कम्प्लीट होने के बाद आपको एक किसी बैंक में यहाँ पर ऑफिसर के प्लेस पर रखा जाएगा और आपको 45,000 पर मंथ वहाँ पर सैलरी मिलेगी। ठीक है, ये तो बात हुई हमारी ट्रेनिंग ऑफिसर को लेकर। नाउ विल टॉक अबाउट ट्रेनिंग क्लर्क। नंबर ऑफ वैकेंसीज आर 166। अगेन ग्रेजुएशन विद 60% मार्क्स इज रिक्वायर्ड। इसमें एक्सपीरियंस की कोई नीड नहीं है, नॉट नेसेसरी, राइट। एज का क्राइटेरिया जो है वो 21 to 28 है और कैलकुलेशन डेट वही है 28th ऑफ फेब। इस दिन आपको एज का क्वालिफिकेशन, जो भी एज और एजुकेशन क्वालिफिकेशन है, इसको इस दिन कट ऑफ डेट रखा गया है। ठीक है, आगे देखें। इसमें जो सैलरी मिलेगी वो 16,000 मिलेगी, स्टाइपेंड मिलेगा ड्यूरिंग ट्रेनिंग पीरियड। उसके बाद किसी बैंक में आपको रेगुलर ग्रेड पे रखा जाएगा और तब आपको 30,000 पर मंथ मिलेगी। सैलरी काफ़ी अच्छी, एक हैंडसम सैलरी प्रोवाइड करा रहे हैं और आपके स्टेट में आपको जॉब मिल रही है, तो ये काफ़ी अच्छा आपके लिए रहने वाला है। तो ये हमने देख लिया कि इसमें क्या है, डोमिसाइल सर्टिफिकेट ऑफ महाराष्ट्र स्टेट इज मैंडेट। डोमिसाइल होना बहुत ज़रूरी है। इफ यू डोंट हैव डोमिसाइल ऑफ महाराष्ट्र स्टेट, यू कैन नॉट अप्लाई इन दिस, राइट। अब बात करते हैं ट्रेनिंग पीरियड की। तो फॉर ट्रेनिंग क्लर्क देयर शैल बी 12 months ट्रेनिंग फॉलोड बाय अ प्रोबेशन पीरियड ऑफ 6 months। ठीक है, और अगर जूनियर ऑफिसर की बात करें तो अगेन 12 months and then probation period of 6 months. So the training period is same, 12 plus 6, 12 months for training and 6 months is probation, right?
नाउ पेमेंट, अगर हम फीस की बात करें, सो फॉर जूनियर ऑफिसर फीस इज 1770 एंड फॉर क्लर्क दैट इज 1180 इंक्लूडिंग ऑफ GST, राइट। इसका एज वाइज क्राइटेरिया वी हैव ऑलरेडी सीन, जूनियर ऑफिसर के लिए 32 से 32 एंड फॉर क्लर्क वी हैव 21 से 28, राइट। इट मीन्स आपको इफ़ यू आर अप्लाइंग फॉर जूनियर ऑफिसर यू शुड नॉट बी बॉर्न बिफोर 28 to 1990 एंड इफ यू आर अप्लाइंग फॉर क्लर्क यू शुड नॉट बी बॉर्न बिफोर 28 to 1994, क्लियर। नेक्स्ट, नाउ लेट अस सी द सिलेक्शन प्रोसीजर। सो देयर आर टू स्टेजेस, वन इज ऑनलाइन रिटन टेस्ट एंड देन यू विल बी हैविंग पर्सनल इंटरव्यू। सो रिटन प्लस इंटरव्यू, दिस इज द सिलेक्शन प्रोसेस, राइट। नाउ द पैटर्न ऑफ ऑनलाइन एग्जामिनेशन इज फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर ऑफिसर। अगर हम ऑफिसर के लिए देखें, सो देयर आर फोर सब्जेक्ट्स, वन इज प्रोफेशनल नॉलेज, देन इंग्लिश, देन बैंकिंग एंड जनरल अवेयरनेस, देन वी हैव क्वांटिटेटिव एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी। एवरी सेक्शन कंटेन्स 40 क्वेश्चंस, राइट। प्रोफेशनल नॉलेज इज ऑफ 80 मार्क्स, रेस्ट थ्री सेक्शंस आर ऑफ 40 मार्क्स ईच। द वर्जन विल बी ओनली इंग्लिश, यू विल बी गेटिंग 120 मिनट्स मीन्स 2 hours एज अ कॉम्पोजिट टाइम। देयर इज नो सेक्शन टाइम, देयर इज कॉम्पोजिट टाइम ऑफ 2 hours। इन दैट टाइम यू हैव टू अटेम्प्ट 160 क्वेश्चंस, दोज विल बी ऑफ 200 मार्क्स, क्लियर। दिस इज फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर ऑफिसर। नाउ लेट अस सी फॉर द पोस्ट ऑफ जूनियर क्लर्क। फॉर ट्रेनी क्लर्क वी हैव रीजनिंग एबिलिटी एंड कंप्यूटर एप्टीट्यूड, इंग्लिश, बैंकिंग एंड जनरल अवेयरनेस एंड क्वान्टिटेटिव एंड न्यूमेरिकल एबिलिटी। ऑल क्वेश्चन आर ऑफ 40-40, देयर विल बी 40-40 क्वेश्चन ऑफ ईच सेक्शन। रीजनिंग इज ऑफ 80 मार्क्स इन दिस एंड अदर सेक्शन आर ऑफ 40 मार्क्स ईच। द वर्जन विल बी ओनली इंग्लिश, विल बी गेटिंग अगेन 2 hours कॉम्पोजिट टाइम। In 2 hours, you have to attempt 160 questions and the marks would be 200. So, syllabus or pattern is almost same of all other banking examinations like IBPS, SBI, right? Just professional knowledge is different that you need to work on for the post of officer, right? Candidate have to score 50%, that is 100 marks, qualifying marks for being shortlisted for interview panel, right? Now the merit list, so selection will be prepared in the descending order of their score based on the written examination and interview. So इसमें जो cut off बनेगा that will be comprising of written plus interview, ठीक है। आगे देखें general instructions में, so we have got cut off date वही 28th of Feb को आपका, 28th of Feb 2022 को आपका सभी एज एजुकेशनल क्वालिफिकेशन वो कंप्लीट होनी चाहिए जिसमें मांगी, ठीक है। ये थी गाइस इसके बारे में इन्फॉर्मेशन। इफ यू वांट मोर इन्फॉर्मेशन रिगार्डिंग दिस यू मे ड्रॉप अ मैसेज इन द कमेंट सेक्शन, राइट। सिलेबस इज ऑलमोस्ट सेम ऑफ बैंकिंग एग्जामिनेशन, सो इफ यू वांट टू प्रिपेयर फॉर बैंक एग्जामिनेशन, ऑल बैंकिंग एग्जामिनेशन, यू कैन एनरोल इन आवर अल्टीमेट बी बैंकर कोर्स विच कंप्राइजेज ऑल द बैंकिंग एग्जामिनेशन हैपन इन द इन अ ईयर, राइट, इंक्लूडिंग SBI, IBPS, IBPS, RRB, LIC exams. So you can enroll in that course only. That will be a comprehensive course for you for all examinations. It has several features, so you may refer to the website of iExamBee to know all about it. For now, I'm ending it. Thank you everyone for watching.